वही चैलेंज कर रही हूँ। ओवर एक्टिंग की दुकान खुलने वाली है। 3 चीज होता है उसमें, एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट जरूर करना और नीचे जो घंटी है वो दबा देना। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल माय फैमिली माय लाइफ। और आज है बुधवार, अभी बज रहा है तो आजकल YouTube में एक ट्रेंड चल रहा है हिचकी चैलेंज और स्नीजिंग चैलेंज का, जो हर कोई कर रहा है और मुझे बहुत पसंद भी आ रहा है। मेरे कुछ फ्रेंड्स ने भी किया है और बहुत अच्छे से किया है। तो क्या मैं वही चैलेंज कर रही हूँ? यस। हाँ, तो मैं वही कर रही हूँ, लेकिन थोड़ा सा हटके। तो कोई ऐसा कर रहा है कि हिचकी लाने के लिए पानी पी रहे हैं और फिर हिचकियाते हैं, और कुछ ऐसा कर रहे हैं स्नीजिंग के लिए कोई ड्राई चिली जो है वो नाक के अंदर दे रहे हैं और फिर स्नीजिंग आते हैं। और फिर कुछ लोग कर रहा है क्या कि ड्राई चिली पाउडर जो होता है वो नाक के सामने लेकर फिर छींकते हैं, और कुछ ऐसा कर रहा है कि ईयरबड्स जो होते हैं उन्हें भी नाक के अंदर पूरा डाल देते हैं और फिर छींकने लगता है। तो मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाली हूँ। आप देख लीजिए, मेरे सामने ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं विदाउट ईयरबड्स ड्राई चिली और विदाउट एनी ड्राई चिली पाउडर के मैं छींक भी लगाऊंगी और हिचकी भी विदाउट पानी के। वो कैसे? नाक को कोई तकलीफ दिए हुए मैं करने वाली हूँ। कैसे दिखाइए जरा हमें। अभी कर रही हूँ सैंपल। हाँ, तो अभी मेरे सामने ऐसा कोई नहीं है कि मेरे साथ चैलेंज करे, तो मैं खुद ही करूंगी। मैं भी करूंगी। तो अच्छा, तुम भी करने वाली हो? अच्छा, मेरे साथ चैलेंज में है मिष्टी, जो कि हारने वाली है। अच्छा, जो कि हारने वाली तो है। पहले शुरू करते हैं हिचकी से। नहीं, सैंपल तो दिखाओ स्नीजिंग का। मैं ना, एक ही बार में करूंगी। तो स्नीजिंग का जो, अच्छा पहले हिचकी 10 टाइम्स। 3 4 5 6 7 8 9 10। इतना अच्छा नहीं हुआ इससे। अच्छा, इसके लिए इसके एज के मुताबिक बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा किया तुमने। तो अभी मैं कोशिश करती हूँ, मेरा हिचकी इतना अच्छा नहीं है, फिर भी ट्राई करती हूँ। ओके, 3 4 5 6 7 8 9 10। हो गया? 11 कर दीजिए। अच्छा, तो मैं हार गई क्योंकि मैंने एक बार ज्यादा कर हाँ, दिया। अच्छा, तो इसका विनर हो गई है मिष्टी। ठीक है, चल झुट्टा। अभी हच्ची हच्ची तो मम्मी जीत जाएगी ऑफ कोर्स। ऐसा छींक लगाएगी। अच्छी। हाँ, हच्चुआ हच्चुआ हच्चू होने से नहीं होता, हच्ची होना होता है। हच्चू क्या है? हच्ची होना चाहिए। तो अभी मैं छींक लगाने वाली अभी हूँ। मम्मी नाक पिग को पिग बिना का तकलीफ दिए पिग हुए। का आवाज निकालेगी। तो अभी ओवर एक्टिंग की दुकान खुलने वाली है, क्योंकि फील लाना है। 10 रुपए काटो ओवर एक्टिंग के लिए। रियल फील जो है वो लाना है, तो उसके लिए ओवर एक्टिंग चालू होने वाली है। कुछ नहीं आती तो है। शुरू करते हैं। मैं 10 टाइम्स करूंगी। वैसे तो मैं कंटिन्यूअसली कर सकती हूँ, पूरा 24 आवर्स भी कर सकती हूँ, लेकिन देखेगा कौन? तो इसलिए मैं 10 टाइम्स ही ऐसे ही करूंगी। फालतू ठीक है? रिएक्शन स्टार्ट। कैमरा के बीच में आके। हाँ। ये असली था पक्का। इस नाक से हुआ है एक बार, इस नाक से। बिजली चला गई। 10 रुपए काटो ओवर एक्टिंग के लिए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 अभी मिष्टी करेगी। इसके विनर है। ए, तुम तो करो। ए, इसने क्या किया? इसने क्या किया? हम दोनों को अभी कप मिलने वाला है, वो भी चाय का कप। नहीं चाहिए। अच्छा, इसको बॉर्नवीटा खिला देना। ठीक है, कौन
तुम्हारे लिए बॉर्नवीटा। ये खा चुकी है ऑलरेडी, हर दिन तो खाती है। कितना खाएगी रे? तो कैसा लगा आप लोगों को ये चैलेंज, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वैसे भी मैंने आप लोगों को पहले भी 2-3 चैलेंज मैंने किया है, और मेरे चैलेंज का जो फंडा होता है वो होता है सिर्फ 3 चीज़ होता है उसमें, एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट, एंड एंटरटेनमेंट। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और क्या आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया? अभी जाके कर लो सब्सक्राइब। देखिए धमकी दे रही है। लाइक कर, सरप्राइज। और अभी सब्सक्राइब लाइक बोलो, सब्सक्राइब तो करो, सब्सक्राइब जरूर करना, और नीचे जो घंटी है वो दबा देना और हमारा वीडियो आ जाएगा फिर से। हाँ, नोटिफिकेशन मिल जाएगा, है ना? हाँ। तो चलिए आज का चैलेंज यहीं पे खत्म होता है। मिलते हैं एक और नए इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट। प्रोफेशनल भूतनी, प्रोफेशनल भूतनी। क्यों बोल रहे हैं? देखो भूत